राजा कुबुद्ध उपाख्यान। मंगल भवन अमंगल हारी, श्री राम मुलख प्रभु जी जग सुखकारी। चंद्रपुरी नगरी इक जानो, मध्य देश के मध्य देश पहचानो। नृप वहां का स्वर्ग से धारा, शोक भया प्रजा मन भारा। मुख्यमंत्री ने सभा बुलाई, एकमति सब यह प्रकटाई। राजा सन पर उसे बिठाएं, जीव जंतु जिससे सुख पाएं। शूर वीर होवे जो भारी, समझे प्रजानित संतति सारी। शर्त सभी ने मिल यह लाई, नगर पास जो सिंह दुखदाई। उसे मार कर जो नर लावे, वही नगर के राज को पावे। वही वीर इस नगर का, राजा बने सुधीर। मार सिंह को नगर की, हर ले वे जो पीर। उसी नगर में बसत था, क्षत्री एक कुबुद्ध। कुसंगत के कारणे उलट भई थी बुद्ध। बाल अवस्था में ही भाई, स्वर्ग सिधारे पिता व माई। कुसंगत में पड़ बालक बिगड़ा, कौन संवारे बिगड़ा तिगड़ा। आकर में पड़ी मणि हो जैसे, बिना संवारे संतति तैसे। उसका करिए जब संस्कार, तभी हो उसका मूल्य अपार। माता शत्रु पिता वह बैरी, देश क्षाना संतति सुधारी। कुबुद्ध बालक को कौन सुधारे, मात पिता थे स्वर्ग सिधारे। टेढ़ी चाल ही वह चल पाता, जिस किसी को गाली सुनाता। अस्तिक ऋषि योगी वर भारा, चंद्रपुरी में आन पधारा। चंद्रपुरी में आन कर, ठहरा एक स्थान। दर्शन हित नर नार सब, सेवा में नित आन। कुबुद्ध भी एक दिवस चली आया, उपद्रव उसके चित्त समाया। ऋषिवर ध्यान में था आसीन, कुबुद्ध ने उसको गाली दीन। ऋषि ना कुछ भी बात उचारी, कुबुद्ध ने एक लात दे मारी। ऋषि ने जब निज आंख उघारी, वाणी मधुर यही कह डारी। हे बालक तुम विपदा मारे,
देव तुम्हें राजा कर डारे। यह वरदान ऋषि से पाया, लोगों को फिर आन सुनाया। लोग कहें तुम धन्य हो भाई, वाणी सिद्ध की सच हो जाई। वन में एक दिन उस जा देखा, सिंह मरा पड़ा वहां पेखा। ना जाने किसने था मारा, कुबुध ने उसका सर उतारा। सिर सिंह का ले कर पहुंचा मंत्री पास। मंत्री सभा बुलाई, मिले भेद जो खास। तभी सभा सद चल दिए, लेकर संग कुबुद्ध। दीख पड़ा शव सिंह का, मरा पड़ा जो शुद्ध। लौट सभी फिर नगर में आए, राज तिलक उसका कर पाए। कुबुध बना देश का राजा, त्यागा ना निज दूषित काजा। अत्याचार करे वह नित, भरे न फिर भी उसका चित। घोर अकाल देश में व्यापा, कुबुध को फिर भी कुछ ना जापा। रंगरलियां वह सदा मनावे, ध्यान प्रजा का चेतना लावे। प्रजा दुखी ऋषि पास पधारी, कही योगी को विपदा भारी। अस्तिक ऋषि सुन लेनी बात, बोला लौट चलो तुम तात। बदल जाएगा सारा हाल, भजो प्रभु को करे संभाल। योगी के आदेश से पापूरण संतोष। प्रजा नगर को आ गई, त्याग हृदय का रोष। तब अस्तिक समाधि संभाली, कुबुद्ध प्रति शक्ति निज घाली। स्वप्न में उसको खूब लताड़ा, प्रात उठा वह शोक में गाढ़ा। ऋषि अस्तिक ध्यान में आया, दर्शन हित वह तुरत सिधाया। जाकर उसके चरणी लागा, क्षमा करो मैं देव अभागा। अस्तिक ऋषि कहा हे महाराज, उदंड भये तुम पाकर राज। प्रजा पीड़न ही तोरा काम, मदहोश रहत हो प्रातः शाम। ईश्वर भजन ना तुम को भावे, साध संगत ना तुम्हें सुहावे। नीति की कुछ बात ना जानो, मंत्रिन की तुम एक न मानो। गो ब्राह्मण की रक्षा भाई, तेरे चित्त ना लेश समाई। जिस राजा की नीति हो,
प्रजा विरोधी भाई। रह ना सकत उस राज की चिरकाल प्रभुताई। ऋषि ने बहुविध शिक्षा दीनी, नीति की सब बात थी कीनी। साम दान दंड भेद बताया, राज धर्म उसको समझाया। नीति पाकर बनो सुबुद्ध, त्यागो अपना नाम कुबुद्ध। यदि हमारी बात ना मानो, सदैव दुखी रहोगे जानो। सुनकर ऋषि की बात यह सारी, कुबुद्ध राज ने मन ही विचारी। बालपना उस दीना त्याग, धर्म कर्म में गया वह लाग। धर्मशाल क्षेत्र बनवाए, कुआं बाग तालाब खुदाए। वेद पाठ वा यज्ञ आरंभे, रोपे शिक्षा हेत स्तंभे। धर्म कर्म वा यज्ञ से ऋषि की ना संतुष्ट। देव सभी प्रसन्न भये, जो हुए थे रुष्ट। अकाल भया सब दूर, वृष्टि भई सुकाल। कुबुद्ध के सुराज्य में प्रजा भई खुशहाल। प्रजागण अस्तिक बुलाए, पूछ ऋषि फिर उनसे पाए। कष्ट भया क्या है अब दूर, बखान करो सब हाल जरूर। सुनकर जनता की न बखान, स्वामी कृपा भई महान। कुबुद्ध भया है अब श्रेष्ठ आचारी, तुमने डाली विपद हमारी। अत्याचार वह करे न अब, ब्राह्मण प्रसन्न रहते हैं सब। दूर भया अकाल का भय, नौकर करें ना नय का क्षय। सुखी बसे अब प्रजा सारी, हे योगी यह दया तुम्हारी। दया यदि ना तुम कर पाते, अत्याचार में हम पिस जाते। तेरी कृपा से प्रभो, विपदा भई विनाश। वाणी से किमी कह सकें, पूजी मन की आश। योगी ने कुबुद्ध बुलाया, प्रजा का सब हाल सुनाया। योगी से दिव्य चक्षु पाए, दृश्य अलौकिक सन्मुख आए। समाधि में एक राजा देखा, अत्याचारी जोए विशेषा। उसकी फिर मृत्यु देखी, भयंकरता की सीमा पेखी। कुत्ता उसको नोच के खाता,
हाय हाय था वह चिल्लाता। फिर एक और राजा को देखा, वह भी था अन्याय विशेषा। यमदूतों ने उसको पकड़ा, सीखों से था उसको जकड़ा। तैल कड़ा हूं मैं तब डाल, नीचे दीनी अग्नि बाल। दृश्य अनेकों देख कर भया कुबुद्ध बेहाल। खुली आंख जब ध्यान से पटका चरणी भाल। योगी को कहने लगा, हे गुरु महाराज, राज्य से दुर्गत होत है करुणा में अबराज। मुझे फकीरी दीजिए, करूं भजन वा पाठ। तप में जीवन बीत सी, त्यागराज का ठाठ। गुरु योगी ने तब समझाया, कर्मों का सब भेद बताया। तेरा नाम कुबुद्ध ना भाई, अब से हो सुबुद्ध सुखदाई। सतचित जानो अपना रूप, सत को समझो शुद्ध स्वरूप। चित को चेतन तालो जान, वृत्ति रूप करो पहचान। वृत्ति क्लिष्ट अक्लिष्ट हो भाई, क्लिष्ट वृत्ति होती दुखदाई। अक्लिष्ट वृत्ति से सुख को पावे, योग मार्ग में वही लगावे। उसका भी जब होए निरोध, चित का होवे पूर्ण शोध। सत में सत तब जा समाए, जीव कैवल्य को पा जाए। होते कर्म उसके निर्मूल, वृत्तियां ही कर्मों का मूल। वृत्तियों का निरोध कर, शुद्ध रूप हो जाए। सत का सत में वास हो, योग युक्त कहलाए। सुबुद्ध ने सुनी योग की बात, और भया उसको साक्षात। गुरु चरणी तब की नावास, जग से पूर्ण भया निराश। मंत्री राज की करत संभाल, सुबुद्ध बिताता योग में काल। गुरु विदाई वहां से लेनी, पूर्ण शिक्षा उसको दीनी। सुबुद्ध समाधि नित्य लगावे, तीन काल का ज्ञान वह पावे। बैठ समाधि सब कुछ जाने, मित्र शत्रु सभी पहचाने। सुनो एक समय का हाल, एक वणिक था वहां उस काल।
पड़ोसी राज्य से था वह आया, उसके मन ही विचार समाया। सुबुध राज्य की सुध ना लेत, योग में रहत सदैव अचेत। नृप हमारा यदि चढ़ आवे, इसके राज्य को वह हथियावे। नृप हमारा शूर है, जाए सहज ही जीत। इस राज्य को वह गहे, उपजे मम मन प्रीत। एक पत्र में आज पहुँचाऊँ, उसमें वर्णन सब कर पाऊँ। लश्कर ले यदि चल आवे, युद्ध बिना ही राज्य को पावे। ऐसा मन में उसने धार, पत्र एक तब लिपि कर डार। भया सुबुद्ध को योग से ज्ञान, योग की महिमा कथी महान। वणिक को उसने तुरत बुलाया, उसके कर्म को खोल जताया। कहा उसने तुम गलत विचारा, अपराध सरासर है यह भारा। लो अब तुमको मैं बतलाऊं, योग की शक्ति तुम्हें दिखाऊं। देखो अब जिमि पावो ज्ञान, मिटे तुम्हारा सब अज्ञान। दुर्ग तुम्हारे राज का, रहत जहां सब सैन। पश्चिम से वह गिर पड़े, आज रात को ऐन। दूत भेज कर जान लो, सत्य क्या यह बात। योग शक्ति सब कर सके, उसकी परम बसात। सुबुद्ध ने था जिमि बतलाया, योग शक्ति से किला गिराया। दूत संदेश भी लेकर आया, ठीक समय उसने बतलाया। बताया सेठ को उस यह हाल, स्वयं गिरा गढ़ रात्रि काल। सुना सेठ ने जब वह हाल, सुबुद्ध के चरण गहे तत्काल। कहा आप नहीं मानुष नाथ, आपने कीनी धरत सनाथ। कौन देव हैं आप महाराज, प्रकटे यहाँ करने क्या काज। कहे सुबुद्ध मैं देव ना भाई, योगी गुरु की कर सेवकाई। उससे है यह शक्ति पाई, प्रजा पालन करूं बन न्यायी। योग से बड़ा न कुछ मैं जानूं, योग की शक्ति उत्तम मानूं। योगी गुरु मिलें जब नर को, सब समर्थ्य मिले उस तन को। समर्थ्यवान योगी गुरु,
मिल पाए जब भाई, सब सिद्धि दासी बने, गुरु की है प्रभुताई। राज की रक्षा हम करें, बिना शस्त्र बिन सैन, योग से शक्ति है मिली, देखी तुम निज नैन। सेठ सुनी राजा की बात, देखी योग की परम बसात, नतमस्तक हो वचन उचारा, हे देव मैं दास तुम्हारा, योग की शिक्षा मुझको दीजो, मोह माया मेरी हर लीजो, यदि मुझे अधिकारी पाओ, निज चरणों में मुझे लगाओ। कहा सुबुद्ध हे सेठ से आने, हैं अधिकारी सब जन माने, चारों वर्णों के नर नार, योग का सबको है अधिकार, योग से वंचित जो है रहता, अथवा जो विपरीत है कहता, अपना जन्म व्यर्थ गंवावे, मानव तन का मूल्य ना पावे। तुमको मैं अधिकारी जानूं, योग्य योग साधन के मानूं। इस विध उत्तर दे कर, सिखलाया तब योग, सेठ योग करने लगा, त्याग जगत के भोग। सभी भक्त थे सुन रहे, लाकर पूर्ण ध्यान, अद्भुत इस प्रसंग को, विलक्षण जिसमें ज्ञान। प्रभु जी ने तब वर्णन कीना, आगे का प्रसंग कह दीना। सुबुद्ध समाधि में रह पाता, राज्य का शासन भी कर पाता, कर्म प्रजा के सभी लखावे, भला बुरा सब सन्मुख आवे, पूर्ण न्याय तभी हो पावे, राजा योगी जब बन जावे। मन विश्वास प्रजा उपजावे, सत्य असत्य का भेद लखावे। एक दिवस था यों हो पाया, चोरों ने धन बहुत चुराया, धन सेठ का लूट के धाए, बहु ढूंढे पर मिल ना पाए, मिले न चोर धन हरने हारे, मंत्री आदि सब थक हारे, मंत्री आदि थक गए, साल बीत गए चार, राजा के दर आए तब, कीनी सेठ पुकार, हे राजन तुम योगी भारी, तुष्ट प्रजा है तुमसे सारी,
ऐसा कौन अपराधी जग में, खोज सको ना जिसको पल में। चार वर्ष बीतन को आए, चोर मेरे हैं मिल ना पाए। दया दृष्टि तोरी हो जाए, राजन काम मेरा बन पाए। सुनकर सेठ की आओ जारी, राजा ने मन बात विचारी। तब उसने क्षण ध्यान लगाया, चोरी का दृश्य सन्मुख आया। मंत्री को फिर लेना हुंकार, प्रकट किया उसको वह सार। पश्चिम दिक में है जो मंदिर, तुम ठहरो जा उसके अंदर। जाकर तुम वहां ठहरना, गुप्त रूप में मीत। रात्रि को वहां जन मिलें, चोर ही जिन की रीत। रात को तस्कर हैं वहां आते, चोर कर्म जो हैं कर पाते। सेना को दे दो आदेश, जा पहुंचे वह उस प्रदेश। चोरों को तुम पकड़ के लाना, सन्मुख मेरे पेश कराना। कोई वहां से भाग ना पाए, ऐसे सब तुम करो उपाय। राजाज्ञा को शिर पर धार, मंत्री ने सब की निकार। तीन चोर उस पकड़ के लाए, राजा के जो पेश कराए। धूर्त चोर एक होशियार, करन लगा वह दृढ़ तकरार। मैं तो चोर नहीं महाराज, बात कहूं सब खोल के आज। आज बताऊं खोल कर, मिला सु अवसर नाथ। मंत्री यह महाराज का, झूठ बतावे गात। पाछल इसकी दुश्मनी, चाहे निकालन आज। पकड़ लिया इस घेर कर, क्षमा करें महाराज। सुन राजा ने उसकी वाणी, कहा डपट कर ए अभिमानी। मैं जानू सब तेरा हाल, सुनो बताऊं सब इस काल। 10 चोर तुम नगर में आए, 7 चोर वापस मुड़ पाए। बाकी बचे जो तुम यहां 3, शस्त्र सब ने कूप से लीन। शस्त्रों से तुम लैस हो आए, सेठ के घर में फिर घुस पाए। सेठ का द्रव्य बहुत ले भागे, मंदिर पीछे आ सब पागे। भूमि में फिर द्रव्य दबाया, मंत्री पर अब दोष लगाया।
तुम अपराधी पापी भारी। प्रजा कीनी आतंकित सारी, प्रजा आतंकित है करी। नित्य करो अपराध, वह दंड अब पाओ तुम। भोगो कष्ट अगाध, ऐसा दंड तुम को मिले। कर न सको फिर पाप, मानव तन को पाय कर। क्यों पावो अभिशाप, राजा कहे मंत्री सुन पाओ। इन सब की तुम भुजा कटाओ, जो आदेश मंत्री कह पाया। उसने तुरत जल्लाद बुलाया, जिसने उनको आगे कीना। संग ले कारज कर दीना, मंत्री ने फिर विनय उचारी। आप तो हो योगी पापारी, ऐसा घोर दंड क्यों दीना। पाप अल्प दंड बहु इन लीना। मेरा संशय नाथ निवारो, अज्ञानी को नीति सिखारो। कहे राजा हे सचिव सयाने, इनके कर्म सकल हम जाने। इनके भाग्य लिखा था ऐसा, जैसा कर्म मिले फल तैसा। पूर्व जन्म इन धेनु घाती, हाथ कटे जो हो गो घाती। गोहत्या के कारणे लिखा यही इन मात। जन्म जन्म के कर्म जो रहते नर के साथ। प्रभु जी का उपदेश सुना और समझ दृष्टांत। बोध सबन मन उपजा, और मिटी विभ्रांत। आगे प्रभु जी ने फरमाया, योगी का प्रभाव बताया। योगी राजा जब हो आवे, प्रजा न्याय तब पूर्ण पावे। जो तथ्य कोई जान ना पावे, योग समाधि ज्ञान करावे। एक दिवस की घटन सुनावे, न्याय शुद्ध का परिचय करावे। था सुबुद्ध समाधि आसीना, हित प्रजा के मन थालीना। विलप रही एक कन्या देखी, शूद्रों से अपहृत वह पेखी। शूद्र खींच खींच ले जाते, उसका रुदन ना ध्यान में लाते। देख सुबुद्ध समाधि ली खोल, सेवक को फिर दीना बोल। अमुक स्थान पर जा निर्वाद, कन्या सहित ला शूद्र साध।
सेवक ने तब जाय कर। लीना सबन हुंकार, मुड़कर अर्ज गुजार दी, आ गए सरकार। राजा के तब पेशी पाई, कन्या दुखी रहे विलपाई। मंत्री को नृप ने बुलवाया, अपने संग उसे बिठलाया। प्रश्न शूद्र से नृप ने कीना, क्यों अपहरण इसका तुम कीना। शूद्र कहे, हे जग के स्वामी, यह पत्नी मम लज्जा नामी। एक वर्ष से है मम साथ, इसका जनक ना माने नाथ। इस कारण कन्या लाचार, सौंपो मुझको हे सरकार। मैं अपराध नहीं कुछ कीना, मंत्री ने है निर्णय दीना। मंत्री से पूछें सरकार, इनका निर्णय हो स्वीकार। सुन शूद्र की बात को, राजा करे विचार। मंत्री ने तब कह दिया, सत्य यही सरकार। यह कन्या इस विप्र की, रहत शूद्र के पास। निर्णय मेरा ठीक है, दीना कर विश्वास। राजा ने तब विप्र बुलाया, उसने निज सब हाल सुनाया। कहे कन्या को तब जननाथ, रहती तुम क्यों शूद्र साथ। कन्या रोकर की न पुकार, झूठ बात यह है सरकार। मैं ना इसका संग कर पाऊं, यह छेड़त मैं दुख को पाऊं। मम पिता जब अर्ज गुजारी, मंत्री ने आज्ञा कर डारी। पराधीन मुझको ले जाते, यदि आप ना यहां बुलवाते। आप जगत के स्वामी नाथ, मेरी लाज अब आपके हाथ। मैं अबला बंधन में आई, पड़ी धेनु जिमि वश कसाई। इतनी बात बताय कर, सिसक पड़ी वह बाल। राजा ने निर्णय दिया, जो जानत सब हाल। जो जानत सब हाल था, बैठ समाधि बीच। शूद्र को कहने लगा, हे नराधम नीच। तुम सरासर झूठ हो कहते, शासन का भी भय न बहते। यह कन्या निर्दोष विचारी, तुम अपराधी पापी भारी।
आठ रोज की बात बताऊं, तेरा कृत्य मैं खोल सुनाऊं। तेरे संग थे साथी तीन, जबरन पकड़ी कन्या दीन। देव योग से नर एक आया, उसने तुमको भय दिखलाया। कन्या छूट के तुमसे भागी, घर में आवह रोने लागी। मंत्री पास पिता तब आया, और तुम्हें फिर वहां बुलाया। बात बना तुम ऐसी कीनी, मंत्री की भी मति हर लेनी। न्याय मिलाना जब इसे, रो रो करत पुकार। ध्यान समाधि में हमें दीख पड़ी तव कार। दूत भिजाए हम तभी, पकड़ तुम्हें ले आए। राखी अबला घेर थी, चैन किमी वह पाए। तुम कन्या को बांधते, अब तुम ही बंध जाओ। दश वर्ष तक जेल में रह कर दुख को पाओ। सुनकर ऐसे न्याय को, धन्य कहें सब लोय। योगी राजा जब भये, अन्याय कभी ना होय। प्रभु जी यह दृष्टांत सुनाया, जनता को शुद्ध बोध कराया। महिमा योग की प्रभु जी थापी, दूर भई जो भ्रांति व्यापी। श्री प्रभु राम लाल जी की जय। शरणम श्री सद्गुरु देव जी की जय। शरणम